तो गाइस आज हम लोग एक अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं, एक मिनी बोर्ड। तो आज को आपको हमने दिखाने वाले हैं। ये कुछ कागज़ है, मैं इधर से फाड़ लिया हूँ। ये है, मैं इसे खोल कर आपको दिखाता हूँ। तो ऐसा खुल गया। ये मिनी बोर्ड है। मैं इसको कागज़ से आपको बाहर निकाल कर दिखाता हूँ। तो गाइस ये रहा मिनी बोर्ड, जो कि हमने मीशो से ऑर्डर मारा है। तो गाइस आपको ये अच्छा लगा तो गाइस लाइक कमेंट और सब्सक्राइब कीजिएगा। आप लोग बहुत सब्सक्राइब नहीं करते हो, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ, आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो ये ऐसे नए नए वीडियो देखने के लिए आपको सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलो।